पे ब्रेकफास्ट होगा गोरख टॉप पे। अस्सलाम वालेकुम एवरीबडी, हम जाम शोरों में हैं और मैं अपनी ज़िंदगी में पहली दफ़ा जाम शोरों आई हूँ और बहुत अच्छा है। ओह चाय, और हम लोग चाय के लिए रुके हैं। रात हो रही है, बल्कि इट्स 3 AM एंड वी आर गोइंग टू गोरख, गोइंग टू सिट बैक इन द बस क्योंकि बहुत सर्दी है। ओह नॉट बैड गाइस, हम नाश्ते के लिए आए सेम ऑलमोस्ट फॉलिंग। आई स्वेयर भाई, VIP बूथ। हमने नाश्ता कर लिया है, अब हम गाड़ी में बैठने वाले हैं। 4 या 3 घंटे का शायद और सफ़र है टू गोरख हिल्स एंड फजर की अजान हो चुकी है। हम जाने वाले हैं। ओके, सब मेन इन ब्लैक हैं। अलीज़ा इनकॉग्निटो चल रही हैं। फरिया को चेक करें, फरिया भी इनकॉग्निटो, मतलब ऑलमोस्ट। वो क्या था ये? गाइस, हम एक जगह पहुंचे हैं जहाँ पे हम 4 व्हील ड्राइव में बैठेंगे एंड वी आर गोना गो अप the mountain and we're gonna go to the station, the Gorak Hill station. So get excited. हम इन जैसी गाड़ी में बैठेंगे। So यार एक अच्छी सी हो जाए। ओ चुगनियो पटका गुडियो नशे में उड़ जाए रे हाय रे सज्जे खब्बे तब्बे किलियो। गाइस, हम लोग का पिट स्टॉप है एक, यहाँ पे हम लोग एक तस्वीर खींचेंगे एंड द व्यू फ्रॉम हियर इज वेरी गुड। स्पीड लिमिट इज़ 20, सो लिमिट में रहना है आपने। और अपेरेंटली हम अपनी डेस्टिनेशन से प्रॉब्ली 1 घंटा दूर है और ये मेरा व्यू है सैंड की माउंटेन्स। नॉट बैड गाइस। हमने अपनी ज़िंदगी का शायद सबसे गंदा बाथरूम इस्तेमाल किया अभी। मैंने पूरा नॉर्थ घुमा मगर इतना गंदा बाथरूम कहीं नहीं था। दिस वॉज हॉरिबल। सो या, बट व्यू अच्छा है यहाँ पे। दैट्स वन प्लस साइड। अदर देन दैट बाथरूम बहुत गंदा था नूश। हॉरिबल। And I came to your town. We fell in love. Then we burned it to the ground. गाइस, हम पहुंच चुके हैं गोरख हिल और अब सब तैयार हो रहे हैं। ये सारी लड़कियां हैं जो कि तैयार हो रही हैं और दूसरे लोगों को नाखुश करते हुए ये अलीज़ा अपने मुंह को मल रही है और मैं तैयार हो चुकी हूँ। मैं तैयार हो चुकी हूँ। और फनी सीन ये हुआ मेरे साथ कि मैं एक शीशे के सामने खड़ी हुई थी। वो एक्चुअली शीशा नहीं था। पीपल कुड एक्चुअली सी मी गेटिंग रेडी। And there is lipstick on your tree. नाउ Still there? ये तुमने have to lipstick लगाई है? have to fix the lipstick on my teeth, guys. Hold on. क्या प्लान है हमारा? It's not Yeah, there anymore. I you're good. fixed it. Yeah. अब हम जाएंगे We don't lunch। even know where our tents are yet. हम वो ग्रीन वाली बिल्डिंग में अभी अली से बताएंगे। ग्रीन वाली बिल्डिंग में Yes, I know है टेंट्स में थे भाई। हाँ, तो उसके बाद कैंप्स लगेंगे या और फिर हम लंच करेंगे और हम फिर ट्रैकिंग पे जाएंगे। सो आई विल टेक यू विद मी। गेट एक्साइटेड एंड आई विल सी यू बैक। गाइस, वी आर मेकिंग आवर वे टुवर्ड्स आवर कैंप। हमारी कैंप ये ग्रीन कलर की बिल्डिंग है। हम तैयार हो गए, अब हम कैंप जा रहे हैं जहाँ पे शायद हम खाना खाएंगे। देयर इज़ गोइंग टू बी अ बॉनफायर एंड देयर इज़ गोइंग टू बी म्यूजिक। सो आई एम एक्साइटेड और ऑब्वियसली हम आपको सब कुछ दिखाएंगे। सो यू ऑल्सो गेट एक्साइटेड। दो खूबसूरत लौंडे में एक ऐसी शक्ल वाला लौंडा भी है जो कुछ और ही कर रहा है दोनों के साथ। मैं तो बहुत वो शक्ल छुपा रहा है, वो देखो उसने गलत काम कर लिया। ये सरेआम का शो है ये देखें क्या हो रहा है नाजरीन। घर में वैसे वो नाजरीन देखें, गौर से देखिए इन लोगों को। इन लोगों की शक्लियों को गौर से देखिए। जो हो रहा है तुम्हारे साथ हो रहा है। Not close enough. Guys, I'm inside our tent and इसके अंदर अपेरेंटली सारी लड़कियां सोएंगी और हम कितनी 5 लड़कियां हैं 6 लड़कियां हैं। हम 5 लड़कियां हैं और हमारे जो 5 लड़के दोस्त हैं वो दूसरे वाले टेंट में सोएंगे। सो थोड़ा घुस के सोना पड़ेगा बट कर लेंगे। गाइस, खाना आ गया है और हर कोई बहुत शिद्दत से भूखा है यहाँ पे। तो हम बस देख रहे हैं कि खाना किसी तरह हमारी तरफ आ जाए। हाँ, मेरे लिए मुझे तो नहीं दिखा यार, अगर आलू दिखे तो थोड़ा सा मुझे खाना देंगे मतलब मुझे लगता है पहले अपनी प्लेट में वो पहले डालेंगे जैसे कि मैंने एक्सपेक्ट किया था। उन्होंने पहले अपनी प्लेट में डाला। नमान अब मेरी प्लेट में थोड़ा सा यार। थैंक यू सो मच। हम सबको बहुत भूख लगी है, भूखे नंगे बैठे हैं यहाँ पे। हम हमेशा की तरह बहादुर दिलेर सिपाही पाकिस्तान के जाबाज हम जा रहे हैं ऊपर माउंटेन टॉप
जो है इधर गोरख पे, तो उधर जा रहे हैं हम थोड़ा चढ़ के। हाइट ज़्यादा नहीं है, हल्की हल्की सी है, तो होपफुली इतना मुश्किल नहीं होगा इस पे चढ़ना। Let's go। निर्मल को अलीज़ा बहुत कन्विंस कर रही हैं कि आप भी आ जाएं ऊपर। निर्मल ये रही। Here we go, Nirmal is here। Nirmal, hello। Hi। Hi। This is the view from the top. Compared to north, it's not much, but it's a view। Guys, look at this। That's a helipad over there। और ये एक I think आर्मी का गेस्ट हाउस टाइप जगह है कोई। Guys, हम एक और जगह जा रहे हैं चल के, और ये थोड़ी दूर है, और ये वहाँ जो वो ऑरेंज कलर की आपको चीज़ दिख रही है ना, वहाँ जा रहे हैं हम। और हमें हाइकिंग का ऑब्वियसली बहुत शौक है, so that's why we're doing it। And we've just had food and ice cream and we're doing it on a full stomach, so good luck to us। Guys, this is the view। छाती बाहर ऑलमोस्ट बीच में आ गई थी तो। जाएंगे बेनज़ीर पॉइंट यहाँ से। जो जिन लोगों के साथ हम आए हैं, जो कि रोवर्स क्लब है, वो हमें लेके जा रहे हैं, तो वो अपने पूरे ग्रुप को लेके जाएंगे, और हम आई थिंक तकरीबन 15 मिनट की हाइक है, एंड we'll reach the point, so that's where we're going। सनसेट देख चुके हैं और यहाँ बैठे हुए हैं, और हर किसी को बहुत गुस्सा है। एंजियोप्लास्टी नाइट पार्टी शुरू हो चुकी है, विच इज़ बॉनफायर एंड डिनर। तो खाने का इंतजाम बाहर भी कुछ लगा है, बॉनफायर रिलेटेड किड्स, वी हैव म्यूजिक एंड वी हैव यखनी एंड वी हैव डिनर, सो इट्स गेटिंग एक्साइटिंग। निर्मल feels cold and Aliza does not feel cold। I do। No, but you've been to north, so you feel your level is up। Faria, do you feel cold? A bit। Not much। मुझे लगा था बहुत ठंडी होगी, पर उतनी है नहीं। Star feels the coldest। Hello। He feels the coldest। He was like, I need a blanket। What cold? I need a blanket। So hot। No, he was saying I need a blanket। I need a blanket and some gloves and socks and ear muffs and nose muffs and इतनी सर्दी तो गिलगित में भी नहीं होती, बोलो ना। eyebrow muffs। eyebrow muffs। Guys, हम डिनर के लिए बैठ गए हैं। डिनर में है शायद कढ़ाई, एंड आई रियली होप कि इस दफ़ा जो बोटी हो वो थोड़ी गली भी हो, बिकॉज बिरयानी की बोटी गली भी नहीं थी, एंड वी हैड लिटिल बिट ऑफ डिफिकल्टी ईटिंग दैट, बट अब देखते हैं। Guys, गुड मॉर्निंग। सुबह हो चुकी है, रात में बहुत सर्दी थी। हमने थोड़ी सी स्टार गेजिंग की, यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त आसमान के नज़ारे थे, बट सैडली आई कुडंट कैप्चर दैट ऑन कैमरा बिकॉज इट वाज जस्ट सो डिफ़िकल्ट, कुछ नहीं दिख रहा था। यू हैव टू बी हियर टू एक्चुअली सी द मिल्की वे, द कॉन्स्टलेशंस, एंड आई एम नॉट जोकिंग, आई थिंक मैंने प्लूटो भी देख लिया रात में, सो इट वाज ग्रेट। फिर वी हैड लाइक अ फायर ओवर हेयर जो कि हमने जलाई थी, एंड नाउ वी आर स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ द सन, क्योंकि रात में कुल्फ़ी जम गई, फ्रॉस्ट बाइट हो गई, सो नाउ वी आर जस्ट ट्राइंग टू लाइक मेक आवरसेल्व्स वार्म अगेन। सो दैट्स द प्लान। नाश्ता करेंगे एंड देन वी आर गोइंग टू लीव। तो हमने नाश्ता कर लिया है, और अब हम बाथरूम ब्रेक पे हैं, बिकॉज ऑब्वियसली वी डोंट वांट के ऑन आवर वे डाउन वी हैव टू स्टॉप समवेयर। तो हमने सोचा कि बाथरूम चले जाएं, फारिग हो जाएं, ताकि हमारा जो रास्ता है नीचे जाने वाला वो आसान हो जाए। आई रियली इन्जॉयड स्टेइंग एट गोरख हिल। इतना कुछ देखने को नहीं यहाँ पे। आई थिंक इट्स अ ग्रेट वीकेंड गेट अवे प्लेस, सो आई वुड हाईली रिकमेंड इट एज अ वीकेंड गेट अवे। एंड बाथरूम एंड लाइक सर्दी थोड़ी है यहाँ पे, बाथरूम के थोड़े इशूज़ हैं, सर्दी है, पानी का थोड़ा इशू है, बट दिस प्लेस इज़ रियली गुड, एंड आई थिंक if you want a quick weekend plan then Gorakh Hill is great। 6,500 हमें कॉस्ट पड़ी थी फ़ी बंदा, बट आई थिंक 7,000 की होती है। उसने साथ हमें एक डिस्काउंट दे दिया था हम लोग, क्योंकि ज़्यादा लोग थे, बट 7,000 पर पर्सन। इसमें फूड, अकोमोडेशन एंड ट्रैवल इंक्लूडेड है, और इट्स जस्ट
great. That was the end of the vlog. Thank you so much for watching. If you enjoyed the Gorakh Hill vlog, then आप प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को. मेक श्योर आप उस वीडियो को थम्स अप दें. मैं अपना ड्रोन अपने साथ लेके गई थी, बट आई वाज जस्ट टू अफ्रेड टू फ्लाई इट क्योंकि मेरे फ़ोन की बैटरी बहुत कम थी. सो होपफुली नेक्स्ट ट्रिप में ड्रोन फुटेज ज़रूर होगी. And yeah, if you want any more information regarding the trip to Gorakh Hill, please आप comments में questions लिखिएगा. I'll try to answer them. But to summarize, हम लोग Rovers Club पाकिस्तान के साथ गए थे. This is not sponsored. We searched them on Google और ये ट्रिप्स कराते हैं. सो दे हैव ट्रिप्स कमिंग एवरी वीकेंड जब तक गर्मी नहीं हो जाती, क्योंकि अभी सर्दियों का मौसम है. सो इट्स लाइक रियली प्लेजेंट. एंड द कॉस्ट वाज अराउंड 7,000 और हमें डिस्काउंट मिला था, एज आई मैंशनड. And yeah, that's pretty much it. If you have any other questions, leave them down in the comments and I will surely answer them. But till then, Khuda Hafiz and bye.